नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजीव आपकी सेवा में फिर एक बार हाजिर हूँ। आज एक छोटे से विषय पर बात करेंगे। विषय है खांसी का। मैंने एक वीडियो पहले भी डाली है खांसी के लिए, लेकिन आज एक और वीडियो डाल रहा हूँ। उसमें आपको क्या करना है कि आपको गुड़ लेना है। आपको गुड़ लेना है 20 ग्राम। 20 ग्राम गुड़ लेना है। उसमें 10 ग्राम सौंठ, जिसको सूखा हुआ अदरक भी बोलते हैं, सौंठ का पाउडर ले लेना है 10 ग्राम। गुड़ ले लेना है 20 ग्राम। दोनों को मिक्स कर लेना है और मिक्स करके 200 ग्राम पानी में उबालना है। जब तक उबालना है जब तक वो आधा ना रह जाए। आधा रह जाने पे उसको छान लेना है और दिन में रोगी को 2-2 चम्मच दिन में 3 बार पिलाना है। आप देखेंगे नज़ला, जुखाम, बुखार, इससे सभी दिक्कतों में आराम आ जाएगा पहले दूसरे दिन से ही। थैंक यू सो मच।